जब बच्चों को सर्दी हो जाती है, नाक बंद हो जाता है, तो सबसे पहले बच्चे तो जो परेशान होते हैं, सोते हैं, उनसे पहले उनकी मदर परेशान हो जाती है। क्योंकि होता यूँ है बच्चे अच्छे से सो नहीं पाते और साँस नहीं ले पाते सही तरीके से और जो अगर छोटा बच्चा है 6 मंथ का है, 1 ईयर का है, तो इससे मदर और परेशान हो जाती है क्योंकि वो ना तो बता पाता है, सिर्फ़ रो पाता है। तो इससे कैसे बचा जाए कि दवाई देने की भी ज़रूरत नहीं पड़े और बच्चे का नाक भी खुल जाए, अच्छे से वो साँस भी ले सके। तो उसके लिए मैं आपको 3 तरीके बताऊँगी कि आपको क्या करना है, जो बहुत ईज़ी हैं और बहुत इफ़ेक्टिव भी हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल बच्चे को स्टीम दीजिए। अभी आप स्टीम बच्चे को कैसे देंगी? वैसे बड़े होते हैं तो वो तो किसी भी पैन में पानी गर्म हुआ और उसके पास नाक लेके जाते हैं, स्टीम ले लेते हैं। अब बच्चे तो बच्चों को डर लगता है या फिर पेरेंट्स को डर लगता है कि बच्चे के गर्म पानी नहीं डल जाए या फिर कुछ भी ऐसा। तो आप बहुत कॉटन का कपड़ा होता है या कोई भी टॉवल होता है, उसको गर्म पानी में आप डिप कीजिए, उसे निचोड़ लीजिए और बच्चे के नाक के पास कर दीजिए। ऐसा करने से जो हीट होगी बच्चे के नाक को मिलेगी। इतना है कि जब आप बड़े जो होते हैं वो 5 मिनट हीट ले लें तो काफ़ी होता है सीधा पानी की। लेकिन अब अपने टॉवल के थ्रू दे रहे हैं या फिर किसी भी कॉटन के कपड़े के थ्रू दे रहे हैं तो वो 5 मिनट नहीं, कम से कम आपको 10 मिनट वो स्टीम आप बच्चे को देनी पड़ेगी। बार-बार आप पानी को चेंज ज़रूर कीजिए, पानी सॉरी जो टॉवल है उसको दोबारा गीला करिए, जब वो ठंडा हो जाए दोबारा फिर स्टीम दीजिए। ऐसा करने से बच्चे का नाक खुल जाएगा और जो नाक के मसल्स होते हैं, वो जो स्वेलिंग आ चुकी है, वो स्वेलिंग दूर हो जाएगी जब आप स्टीम देंगे। इसके अलावा आपने ऑयल की मसाज करनी है। ऑयल कौन-सा लेना है आपने? ऑयल आपने सरसों का तेल या फिर आपने कोकोनट ऑयल को थोड़ा-सा हल्का-सा गरम कर देना और ये चीज़ आपने रात को सोते टाइम करनी है। रात को सोते टाइम आपने बच्चे की छाती पर और बैक पर ऑयल की मसाज करनी है। हो सके तो बच्चे के पैरों के तलवों पर भी ज़रूर कर दें। ऐसा करने से उनका नाक खुलता है। इसके अलावा उसके जो कान होते हैं, कान के पीछे ऑयल ज़रूर लगाइए। कान के पीछे ऑयल लगाने से नाक खुलता है, बहुत इफ़ेक्टिव तरीका है ये। ये आपने बच्चे के पैरों पर, नाक के पीछे और चेस्ट पर यानी छाती पर और बैक पर ऑयल लगा दिया। वो थोड़ा-सा गरम ऑयल लगाना है बट बहुत गरम नहीं हो, ये भी ध्यान रखें। उसके बाद बच्चे को सुलाना है, रात को सुलाने उसको टेढ़ा सुलाएँ, एक साइड देकर सुलाएँ। सीधा सुलाएँगे तो बच्चे को अच्छे से नींद नहीं आएगी। इसके अलावा उसको दोबारा छाती पर हीट ज़रूर देनी है। अब हीट कैसे दें? तो आप किसी भी कॉटन का कपड़ा ले लीजिए, उसको प्रेस करिए। वो हीट अंदर चली जाती तो बच्चे की जो कपड़े पहने हुए छाती पर उस कपड़े को रख दीजिए। ध्यान रखें कि कपड़ा बहुत गर्म नहीं हो कि बच्चे की स्किन बहुत सेंसिटिव होती है, उसको ज़्यादा हीट नहीं लगे। ऐसा उसके बैक पर भी रखते हैं कपड़ा और उसके फ्रंट पर भी रखते हैं। ये तीनों फ़ॉर्मूले इतने परफेक्ट हैं कि मैं ये मानती हूँ और मैं अपने बेबी पर भी यही फ़ॉलो करती हूँ कि उसे मेडिसिन देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। एक्चुअली हम जर्मनी में रहते हैं और यहाँ मौसम जो है वो थोड़ा ठंडा ही रहता है, इतना धूप ज़्यादा नहीं निकलती। तो इसी कारण से ये कोल्ड जैसी चीज़ तो नॉर्मल हो जाती है। थोड़ा-सा ज़्यादा हवा लगी, बच्चे बहुत सेंसिटिव होते हैं और उनका इम्यूनिटी सिस्टम भी वीक होता है, बड़ों जितना फास्ट नहीं होता। तो इसीलिए ये फ़ॉर्मूला बहुत परफेक्ट है कि बच्चे की उनको उसको रात को सोते टाइम मैं मतलब छाती पर ऑयल तो लगाना ही लगाना है ताकि सर्दी हो ही नहीं उसको। ये बहुत इफ़ेक्टिव तरीका है, आप इसे ज़रूर फ़ॉलो कीजिए और जब भी धूप निकले, उसे धूप में ज़रूर बिठाइए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक ज़रूर करिएगा और बाकियों को भी ज़रूर शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड